एक आदमी रोज अपने हाथी को लेकर गरीब बच्चों को घुमाने निकलता। उन्हें हाथी की पीठ पर बिठाता और खाने को भी देता। बच्चे बहुत खुश होते और हाथी से लिपट जाते। लेकिन एक दिन हाथी बीमार हो गया और रास्ते में गिर पड़ा। आदमी घबरा गया, बच्चे रोने लगे। फिर सबने मिलकर डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने आकर इलाज किया और हाथी धीरे धीरे ठीक होने लगा। फिर वही खुशियां लौट आईं। बच्चे फिर से हाथी की पीठ पर बैठे और सब मुस्कुरा उठे। पर अभी तक किसी ने भी इन बच्चों की खुशी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तक नहीं किया।